Assalamu alaikum everyone. So today's topic about the emergence of Pakistan. Aur kyunki road to independence hamare paas section number 2 lagta hai, that is from 1900 till 1947. Us section ke andar jo hai cheeze hamare paas important hain. Ye main samajhta hu pura hi section bahut zyada important hai. Because I feel that road to independence, the history without the true leadership, the efforts, the tireless efforts of Muhammad Ali Jinnah should be recognized by each and every candidate. Because yehi basic Pakistan ki history hai, Pakistan ki tareek hai ke how Pakistan has been partitioned and how did Pakistan came into being on 1947. So, puri diversified history hai, isme bahut sare hamare paas events hain, significance hain, kahan kaun sa high time tha, kaun sa crucial time tha, kaun sa turnover tha, kaun si possibilities thi. So, starting from 1900 ke kis tarike se humne questions karne, isme 14 mark bhi hai, 7 mark bhi hai, 10 marks bhi hai. So, we are going to recognize and have the importance of each and every question related to the each and every topic. To main jo humne for 1900 se leke 1947 tak puri summary ki thi, pure jo events ki hai uski main abhi thodi summary de raha hu, so that you can revise it once again. That will be very helpful for you ki kis topic mein kaun sa question aana hai, kya aana hai. To har hum topic se start karenge. Pehle main list of the question list of the topics aapko bata dun jo 47 tak hamare paas topics hain from 1900. So you can take a pen and just write it down and create your notes. Make sure that whenever you are going to any video, just make your notes by writing so that it be very feasible for you to understand and obviously to learn as well. So the very first is 1905 mein the Bengal was partitioned, 1906 mein similar deputation, 1906 mein All India Muslim League was formed, 1909 mein more elemental reform, the very first reforms arrived in India by the British government, 1911 mein the partition of Bengal was reversed, the annulment of partition, 1916 mein Lucknow Pact was signed, 1919 mein Montague reforms came, 1919 ke andar Rowlatt Act bhi aaya tha aur Amritsar massacre bhi hua tha, 1927 ke andar jo hai Delhi proposal was passed. However, in the same year 1927 mein Salmon Commission was also arrived in India. Then in 1928 Nehru produced his report, 1929 Jinnah gave his 14 points, 1930 mein there was Salt March, and 1930 to 1932 the Roundtable Conferences was initiated, 1935 mein there was a Government of India Act 1935, 1937 mein provincial elections hue the pehle, 1937 se leke 1939 tak Congress rule tha, 1939 ke andar Day of Deliverance tha, 1940 mein Lahore Resolution was passed, 1942 ke andar Cripps Mission, 1942 ke andar Quit India Movement bhi hui thi, 1944 ke andar Gandhi Jinnah Talks hue the, 1945 ke andar Simla Conference hua tha, 1946 ke andar elections hue dobara se, aur phir 1946 ke andar Cabinet Mission Plan aaya, and finally the 3rd June Plan and Independence Act and the Ratcliffe Award in 1947. So starting why the Bengal was partitioned, ये चीज़ें जो है अलग अलग, अगर आप देखें 1900 टू 1919 तो इंडियंस वर डिमांडिंग फॉर द सेल्फ रूल, द ग्रोथ एंड ऑफ इंडियंस वर इंक्रीजिंग इन इंडिया. फिर 1927 से 35 तक जो है देयर वाज अ कॉन्स्टिट्यूशनल क्लैशेस बिटवीन द इंडियंस एंड द ब्रिटिशर्स आर ट्राइंग टू सेट अप द कॉन्स्टिट्यूशन इन इंडिया. इन 1939 से लेकर 1947 तक जो है द इंडियंस वॉन्टेड टू pull the British out of the India so that they could have the dominion status. So in sana ke ranging question aate hain, aapse question pooch sakta hai aapko ki was only the Morley Minto reforms of 1909 the most important development in India from 1900 from 1905 ya 1909 till 1919, do you agree, give reasons. To isme sare reasons aayenge, from the Morley Minto reforms and then reversal and then Lucknow Pact and then Montague reforms. फिर आपसे पूछते हैं वॉज जिनास 14 पॉइंट द मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट इन इंडिया, डू यू अग्री, फ्रॉम 1927 टिल 1935 तो सैमन कमीशन से लेके, या 28 से आ जाए तो नेहरू रिपोर्ट से लेकर के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट तक जाएंगे. फिर देर वॉज नो सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस इन इंडिया ड्यूरिंग सेकेंड वर्ल्ड वॉर, डू यू अग्री, गिव रीजन्स फॉर योर आंसर. इस पॉइंट के अंदर भी आपने
वर्ल्ड वॉर क्योंकि 2039 से 45 तक हुई थी, तो आपने सिमला कॉन्फ्रेंस तक जाएंगे, आपने इवेंट्स बताएंगे। या हाउ वॉज गांधी जनरल टॉक्स द इम्पॉर्टेंट फॉर पार्टीशनिंग इंडिया फ्रॉम 40 to 47, डू यू एग्री गिव रीजंस फॉर योर आंसर। तो सर ये रेंजिंग क्वेश्चंस, इफ़ यू आर गोइंग टू डू विद द रेंजिंग क्वेश्चन, तो आपकी डेवलपमेंट ज़्यादा आसान हो जाएगी, आपकी लर्निंग आसान हो जाएगी, यू आर गोइंग टू लर्न द इवेंट्स एज वेल, यू आर गोइंग टू पुट अप द पॉइंट्स एंड फ्रेम द आंसर इन अ वेरी वेरी यू नो कॉम्प्रीहेंसिव वे सो टू डील विद। सो स्टार्टिंग फ्रॉम द पार्टीशन ऑफ बंगाल, बंगाल वॉज पार्टीशन बिकॉज ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशियंसी। Bengal was being partitioned by the Lord Curzon in 1905 into East and West Bengal. It had created the majority area of Muslims into the East Bengal, including the Assam. And you know that Hindus had viewed this partition because they thought that Britishers had adopted the divide and rule policy. However, Muslims were very much excited with this partition. They feel that the efforts of Sir Syed Ahmad Khan had now been getting the fruitful for them, that is why the Bengal had been partitioned, and the very first time British had favored the Muslims by creating the majority area. Next time I pass jo hai, when the Bengal was partitioned, bahut huge reaction aaya Hindu ki janab se, which is called as Swadeshi movement. It was an eye opener for Muslims. To Muslims Sir Aga Khan ke saath similar deputation chale gaye 8 October ko, कि हमें तीन डिमांड्स दें भाई, 1/3 ऑफ सीट इन सेंट्रल लेजिस्लेचर, मोर परसेंटेज ऑफ सीट्स एंड पॉपुलेशन, एंड जो है सेपरेट इलेक्टोरेट्स फॉर मुस्लिम। दिस डिमांड वॉज एक्सेप्टेड और सिमिलर डेप्यूटेशन की सक्सेस की वजह से, सिंस इट वॉज द फर्स्ट स्टेप इन द पाकिस्तान मूवमेंट, तो इसके सक्सेस की वजह से ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वॉज फॉर्म्ड इन 1906, जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के बनने की वजह से बना, क्योंकि इंडियन नेशनल कांग्रेस वॉज अ पार्टी ऑफ हिंदूज, हिंदू हिंदू कॉन्ट्रोवर्सी का जवाब क्या हुआ था, इसकी वजह से बना। और ऑब्वियसली द पार्टीशन ऑफ बंगाल के रिएक्शन की वजह से मुस्लिम लीग पार्टी बनी, कि मुस्लिम शुड हैव देयर ओन फोरम टू प्रोटेक्ट द राइट्स ऑफ द मुस्लिम, बिकॉज इन द पास्ट हिस्ट्री सिंस आफ्टर द वर्ल्ड वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस मुस्लिम राइट्स हैव बीन क्रश्ड, सो मुस्लिम शुड हैव देयर ओन पोलिटिकल प्लेटफॉर्म टू पुट फॉरवर्ड देयर डिमांड्स इन फ्रंट ऑफ द ब्रिटिश गवर्नमेंट। तो जी 1909 में मॉरल एमेंडमेंट रिफॉर्म्स आए, जिसने इंपीरियल काउंसिल्स में जगह दी इंडियंस को, और कहीं जगह नहीं दी, और मुस्लिम्स के लिए बेनिफिशियल हुआ कि सेपरेट इलेक्टोरेट्स ये। तो क्वेश्चन 7 मार्क का ही आता है कि वाई हिंदूज रिजेक्टेड द मॉरल एमेंडमेंट रिफॉर्म्स, बिकॉज दे डिसलाइक द सेपरेट इलेक्टोरेट्स एंड दे फील दैट इंपीरियल काउंसिल्स आर द पावर्स ऑफ द इंपीरियल काउंसिल्स आर नथिंग एंड द काउंसिल्स हैव no real powers. British did not intend to give real powers, and still the Viceroy is having the unlimited powers. So the partition was reversed in 1911 by King George V, and British had no other option because they could not tolerate their economic more loss. तो उसके बाद फिर जो है एक question ऐसा भी आता है, whether the reasons of partition were more important than the reasons of reversal. Do you agree? Give reasons for your answer. तो so partition के reasons और reversal के reasons साथ इकट्ठे लगते हैं। Anyways फिर लखनऊ पैक, जब ब्रिटिश मुस्लिम्स भी इस चीज़ से डिसअपॉइंट हो गए, तो मुस्लिम्स डिमांड टर्न इनटू द सेल्फ रूल व्हिच वाज ऑलरेडी द डिमांड ऑफ ऑल इंडिया हिंदूज। तो ये डिमांड जब साथ मिली ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की सेल्फ रूल की इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ, तो द मॉडरेट लीडर्स मोहम्मद अली जिन्ना फ्रॉम ऑल इंडिया मुस्लिम लीग एंड अम्बेडकर शरण एंड गोखले फ्रॉम द इंडियन नेशनल कांग्रेस साइन द लखनऊ पैक्ट, and for the very first time Muslim demands were accepted, the separate electorate negotiations were aimed, and this was the best time to pressurize British for the self rule since they were involved in the World War I, jo ki 14 mein start hui thi aur 1918 mein end ho gayi thi. Montag reforms aaye, jisne dyer ki di transferred of reserve subject mein, Montag reforms dono ne reject hua hai. Saad ma ka question aata hai, why did Montag reforms rejected by the Indians? Jinnah ne bhi reject kiya, All India Muslim League ne bhi reject kiya, Indian National Congress ne bhi reject kiya, ki the functions are not satisfactory because giving the 2% rights or diarchy means treating the Indians inferior. Phir the Viceroy is having the unlimited powers. Phir hum uske baad Rowlatt Act aaya, ke because Rowlatt Act is enforced with the arrest without warrant, no detention to bail, law and order ki situation ko wo karne ke liye, taki India mein Montague reforms implement or revolutionary activities. Now because already World War I abhi end hui hai, to jo Indian soldiers ब्रिटिश के लिए भी लड़ सकते हैं, ब्रिटिश के खिलाफ भी लड़ सकते हैं, तो कोई ऐसी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी ना हो और मॉन्टेग रिफॉर्म्स इंप्लीमेंट हो जाए। बहरहाल 1927 के अंदर जिन्ना हैड प्रोड्यूस द दिल्ली प्रपोजल, बिकॉज हिंदू मुस्लिम यूनिटी वॉज ब्रोकन अप इनटू द पीसेस आफ्टर द खिलाफत मूवमेंट, तो जिन्ना वॉन्टेड टू वर्क विद द इंडियन नेशनल कांग्रेस, और इंडियन नेशनल कांग्रेस सेपरेट इलेक्टोरेट्स पे काम नहीं कर सकती, तो इसलिए व्हाई डिड जिन्ना गिव अ दिल्ली प्रपोजल। सातवां का ये क्वेश्चन आता है,
तो जिन्होंने दिल्ली प्रपोजल्स यूं दिए बिकॉज ही वांटेड टू वर्क विद इंडियन नेशनल कांग्रेस और सेपरेट इलेक्टोरेट्स को डिमांड को फॉरगो करके इन्होंने कहा सिंध को बॉम्बे से सेपरेट करें और रिफॉर्म्स चलाएं सिंध और बलोच NWFP एंड बलोचिस्तान में और पंजाब में रिप्रेजेंटेटिव सीट्स थे। बहरहाल साइमन कमीशन आया 27 में, आना 29 के अंदर था, हर 10-10 साल बाद एक्ट आ रहा है, 27 में आई है क्योंकि ब्रिटेन में इलेक्शंस थे लेबर पार्टी और कंजर्वेटिव पार्टी के। द साइमन कमीशन वॉज बींग रिजेक्टेड बिकॉज इट डिड नॉट गिव द एक्सेप्टेड द दिल्ली प्रपोजल्स एंड इट डिड नॉट फॉर द इंडियन नेशनल कांग्रेस। उनको यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चाहिए थी, फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट साइमन कमीशन ने दिया था इंडियन नेशनल कांग्रेस को। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस सेपरेट इलेक्टोरेट्स भी था साइमन कमीशन में, जो कि मोहम्मद शाफी वॉज विलिंग टू एक्सेप्टेड मगर मोहम्मद अली जिना वॉज नॉट विलिंग टू। तो यहाँ पे भी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग स्प्लिट हो गई। नेहरू रिपोर्ट प्रोड्यूस की, इट वॉज एन एंटी मुस्लिम पैक्ट के हिंदू को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाओ, मुस्लिम्स के राइट्स को क्रश करने के लिए। दे गिव 1/4 ऑफ सीट्स इन सेंट्रल लेजिस्लेचर। और उसके बाद फिर जो है जिना ने इसका रिप्लाई किया नेहरू रिपोर्ट में अपने 14 पॉइंट्स में अमेंडमेंट करने के लिए। देन आफ्टर ये कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस होना शुरू हो गए तो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने जो है मीटिंग बुलाई कि ऑल पॉलिटिकल पार्टीज इंडिया में आए और बाकी बात करें तो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस वर हेल्ड फ्रॉम 1930 टू 1932, बट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस गॉट केप्ट ऑन फेलिंग बिकॉज फर्स्ट में गांधी जो है वो जेल के अंदर थे, सेकेंड के अंदर जो है गांधी का रिजिड एटीट्यूड था, थर्ड के अंदर इट वॉज ऑफ ऑल फॉर्मेलिटी, गांधी ने फिर से नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट कर ली थी। हाउएवर मुस्लिम्स हैड अचीव अ लॉट क्योंकि उनको प्रोविंशियल ऑटोनॉमीज मिलना शुरू हो गई थी और सिंध को बॉम्बे से अलग कर दिया था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया 1935 का, जिसने कहा कि बाइकैमरल सिस्टम होगा, ब्रिटिश के दो चैम्बर्स ऑफ पार्लियामेंट होंगे, अपर हाउस होगा लोअर हाउस होगा, अपर हाउस में प्रिंसली स्टेट्स होंगे उनकी एडजस्टमेंट्स की जाएगी और ब्रिटिशर्स होंगे और लोअर हाउसेस के अंदर जो है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट दी जाएगी इंडियंस को, 35% ऑफ वोटिंग राइट्स। ये दोनों पार्टीज ने रिजेक्ट किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935। आप नोट्स में भी देखें मैंने सवाल जवाब इसका लिखा, इट वॉज बीइंग रिजेक्टेड एंड इट वॉज ऑल्सो इम्पोर्टेंट बिकॉज इसी के सोर्स के इसी के स्ट्रक्चर के ऊपर हमने पाकिस्तान बनाया एंड इसी के स्ट्रक्चर के ऊपर आज ही हमारा 73 का कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लीमेंट है और हम प्रोविंशियल के गवर्नमेंट के हिसाब से चलते हैं, फेडरल एंड दो चैम्बर्स ऑफ द पार्लियामेंट के हिसाब से चलते हैं, तो इसके स्ट्रक्चर पे हमारा ये चीज़ बनी हुई है। एनीवेज 37 के इलेक्शन होते हैं, 11 मिनिस्ट्रीज बनाती हैं, 11 प्रोविंसेस बनाते हैं, उसके इलेक्शन होते हैं जिसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस क्लीन स्वीप करती है 5 प्रोविंसेस में, 4 प्रोविंसेस में अपनी मेजोरिटी बनाती है और इंडियन नेशनल कांग्रेस ये तमाम सारे काम करती है और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वॉज अनेबल टू गेन अ मेजोरिटी इन सिंगल प्रोविंस। तो इट मीन्स के ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं है। तो मुस्लिम हैड लर्न अ लॉट फ्रॉम द कांग्रेस रूल फ्रॉम 37 टू 39 क्योंकि विद्या मंदिर वर्धा स्कीम वंदे मातरम और कांग्रेस की एट्रोसिटीज दे बिकॉज दे वॉन्टेड टू क्रश द मुस्लिम्स इन दिस वे एंड दे वॉन्टेड टू मेक मुस्लिम रियलाइज के मुस्लिम्स आर no one in India and their rights cannot be protected. And finally the Jinnah realized in 1940 he gave the Lahore resolution demanding Pakistan a separate state where the Muslims are in majority 42 ke andar kyunki world war start ho gayi thi 39 mein to Lahore resolution pass kiya. It was sure ke Britishers about to leave India to Jinnah it made Jinnah worried ke isse pehle Britishers depart kare to hum apni demand samne rakhe and 42 mein Cripps Mission aaya negotiate karne ke liye but डोमिनियन स्टेटस क्योंकि फॉरन नहीं दिया गया था क्रिप्स मिशन ने इट वॉज रिजेक्टेड। देन ब्रिटिश ने प्रोटेस्ट स्टार्ट कर दिया क्विट इंडिया मूवमेंट जिसमें गांधी मोहम्मद अली जिना ने इसको सपोर्ट नहीं किया बिकॉज अकॉर्डिंग टू हिम इट वॉज अ ब्लैकमेल। हाउएवर 44 के अंदर गांधी जिना टॉक्स वर हेल्ड एंड दे द टॉक्स गॉट फेल्ड बिकॉज गांधी वॉज कन्विंसिंग मोहम्मद अली जिना टू हेल्प द इंडियन नेशनल कांग्रेस एंड दे आर गोइंग टू डिस्कस द पार्टीशन आफ्टर द ब्रिटिश डिपार्चर। तो जिना जिना इंटरवीन एंड सेड व्हाई वुड इंडियन नेशनल कांग्रेस बी इंटरेस्टेड इन पार्टिशनिंग द इंडिया आफ्टर द ब्रिटिश डिपार्चर। तो वो भी टॉक्स फेल हो गई। 45 में शिमला कॉन्फ्रेंस आई, एग्जीक्यूटिव इलेक्शंस की बात हुई और फिर उसके बाद वो सेटलमेंट भी नहीं हुआ। वन मोर मुस्लिम सीट, इक्वल नंबर ऑफ हिंदू एंड मुस्लिम सीट्स को दिया गया। फिर इलेक्शंस होते हैं 1946 के अंदर, इसमें ऑल इंडिया मुस्लिम लीग 86% जीती है, बहुत इंप्रूव करती है अपना स्टेटस। दैट मींस मुस्लिम्स नाउ सपोर्टेड द पाकिस्तान कॉज एंड दे वांटेड पाकिस्तान टू बी क्रिएटेड मुस्लिम रिकॉग्नाइज्ड बाय द ऑल इंडिया मुस्लिम लीग। देन कैबिनेट मिशन प्लान आया कि ब्रिटिशर्स वॉज अबाउट टू लीव इंडिया 46 में, 45 में वॉर एंड हो गई थी
दे वॉन्टेड टू मेक द अरेंजमेंट्स, दे पार्टीशन द इंडियन टू थ्री ग्रुप्स, और 10 साल बाद कोई भी असेंबली अपनी इंडिपेंडेंस फॉर्म कर सकता है, मगर ग्रुप ए इज़ हिंदू मेजोरिटी एरिया, बी एंड सी मुस्लिम मेजोरिटी एरिया, और 10 साल बाद कोई भी इंडिपेंडेंस अनाउंस कर दे, बट कांग्रेस सेट दे आर नॉट गोइंग टू फॉलो द प्लान आफ्टर द ब्रिटिश डिपार्चर, यू जिन्होंने भी कैमरन मिशन प्लान को जो है रिजेक्ट कर दिया। बहरहाल डायरेक्ट एक्शन डे हुआ, जिन्ना आज द मुस्लिम्स टू कम आउट ऑफ देयर होम, 4000 किलिंग हुई मुस्लिम की, द ग्रेट कलकत्ता किलिंग, एंड ब्रिटिश वॉज अबाउट टू लीव इंडिया, तो 1947 इन 3rd June प्लान दे अनाउंस द पार्टीशन दैट इंडिया एंड पाकिस्तान, इंडिया विल पार्टीशन इन टू टू रीजन्स, वन इज पाकिस्तान एंड वन इज इंडिया, एंड देयर वॉज अ ट्रांसफर ऑफ पावर टू लॉर्ड माउंटबेटन। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द गवर्नमेंट ऑफ the road to independence. If you have any questions, if you have any concern, do ask me, do WhatsApp me, do call me, do message me, so that you can prepare your best for your examination, for your tests, and for your especially the CAIs. This was the revision or sare questions jo hai usko aur mazid specifically, this was just a summary for kaun kaun se events with us mein kya kya hua tha. Theek hai, thank you very much.